हेलो गाइस, मेरा नाम है प्रवीण शोकर और आ गया अपनी बाइक को लेकर। आज फिलहाल अपनी बाइक को धुलवाने के लिए लेके आया। बहुत ज़्यादा गंदी हो गई थी, तो अभी जो है ये भैया इस बाइक को धुलाएंगे। सारी की सारी गंदी हो गई, इसको अभी इसमें सफाई करते हैं। तो आप इसमें देख लीजिए, बड़े दिन से सफाई, वैसे एक महीने पहले करवाई थी मैंने, लेकिन अभी जो है ख़राब हो गई चल करके ना। इतना ही साफ़ कर लो, वाइट वॉशिंग करवाएंगे हम। चलिए मिलते हैं आफ्टर वॉशिंग। भैया ये देखो भैया, स्टार्ट हो गई मेरी बाइक की वॉशिंग। मस्त एकदम भैया कर रहे हैं, ज़बरदस्त वॉशिंग करते हैं ना। महीने में एक बार मैं वॉश करवा लेता हूँ अपनी बाइक। एक नंबर, ये अपना मंगूर पे है भैया का अपना ना। बेसिकली DJVR पड़ता है यहाँ पे आपको। मस्त एकदम मस्त वॉशिंग करते हैं भैया। अभी इसको भैया चमका रहे हैं, इसके ऊपर भैया पॉलिश करेंगे। सूख जाएगी उसके बाद भैया पॉलिश करेंगे। अब इस पर वॉशिंग हुई फिर इसके बाद सरफ मारा जाएगा। उसके बाद जो है दोबारा क्लीन किया जाएगा। दूसरी बाइक की बारी है, अभी भैया सरफ से क्लीन और करेंगे उसको। ये भाई मस्त एकदम मक्खन की तरह अपनी बाइक पे शुरू हो गए। ये मेरी बाइक की क्लीनिंग चल रही है, पहले वॉश किया उसके बाद ही जो है नहीं, ये इसी के अंदर, ये दोनों साइड है इसके अंदर ना। इस तरफ भी है, ये पैर रखने का स्टैंड इस तरफ भी है। ये इतने भी है, इसको स्टार्ट होंगे उसके बाद फिर दोबारा पानी मारेंगे, फिर उसके बाद इसकी पॉलिश होगी। भैया थक गए हैं। चलिए इसमें भी अब सरफ मारते इसमें हम मिलते हैं। धुलाई होने के बाद होगी इस पर पॉलिश, जब सूख जाएगा तो फिर करेंगे पॉलिश। चलिए इसमें साफ़ कर रहे हैं, उसके बाद हम थोड़ा काम करेंगे। हेलो गाइस, मैं हूं प्रवीण शोकर और आ गया हूं अपनी बाइक को लेकर। मेरी बाइक पीछे खड़ी धुल चुकी है ऑलमोस्ट, अभी इस पर पॉलिश होना बाकी है, तो भैया पॉलिश करेंगे। तो अपनी बाइक को हमेशा साफ़ सुथरा रखना चाहिए और उसकी केयर करनी चाहिए, क्योंकि उसी से हमको सब कुछ काम पड़ते हैं। सारा काम मेरा उसी से होता है बेसिकली ना। सुबह से लेकर शाम तक एक वही होते हैं जो मेरे साथ होते हैं, और वो साथ ना दे तो मैं तो बत्ती बन जाएगी। अपनी बाइक को हमेशा क्लीन रखें। तो भैया शुरू हो गए मेरी बाइक को साफ़ क्लीन करने के लिए। तो भी वॉश हो चुकी है भैया, इसको थोड़ा सुखा रहे हैं। सुखाने के बाद करेंगे इसमें स्प्रे वाली पॉलिश, तो उसको मस्त एकदम चमका देंगे भैया ना। मस्त एकदम भैया 80 से 100 रुपीज़ लेते हैं। यहाँ पे एक जगह है, वो भैया का बोर्ड लगा हुआ है। मेरा रोज़ दिन रात का इधर आना जाना होता है, दिन रोड से। ये खड़ी है मस्त मेरी लूना, यो बेबी यो। ये और ये पॉलिश वाली बाइक पॉलिश है, स्प्रे वाली, जैसे गाड़ियों पे पॉलिश होती है ना, उस टाइप से मस्त होती है। बाइक एकदम चमक जाती है इसके अंदर ना।
एक एक कोने में पहुंच जाते हैं अंदर तक। तो चलिए, ये हो गई हमारी पॉलिश। इसके बाद अभी कपड़ा दोबारा मारेंगे, तो इसमें हम अभी ऑफिस का काम कर लेते हैं अपना ऑनलाइन। मिलते हैं फिर ब्रेक के बाद।